नमस्कार दोस्तों, आज की खबर चैनल में आपका स्वागत है और हम बात करेंगे आईसीआईसी चैंपियन ट्रॉफी 2017 के रिजल्ट की। हाँ दोस्तों, आईसीआईसी चैंपियन ट्रॉफी का जो मैच है वो 1 जून से स्टार्ट हो गए हैं और ये 18 जून तक चलेंगे। जो कल सेकंड मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में, लेकिन कल बरसात के कारण दोनों ही टीमों को एक एक पॉइंट दे दिया गया और इसी में दोनों को संतुष्ट करना पड़ेगा दोस्तों। अब मैं आपको ये बताऊं कि जो आईसीआईसी चैंपियन ट्रॉफी का कल टॉस हुआ था उसमें न्यूजीलैंड ने टॉस जीता था और जो पहले बैटिंग करने का उसने फैसला लिया था। और पहले बैटिंग करते हुए न्यूजीलैंड ने 291 रन बनाए 45 ओवर के अंदर, और वहीं ऑस्ट्रेलिया ने जो टोटल स्कोर था 9 ओवर के अंदर जो 53 रन बनाए 3 विकेट खोकर। अब मैं थोड़ा सा स्कोर कार्ड की तरफ आपको लेके चलता हूं कि स्कोर कार्ड में कल क्या रहा। कल न्यूजीलैंड जो पहले खेलते हुए जो मार्टिन गुप्टिल है उन्होंने 26 रन बनाया, लूके रोंची ने जो विकेट कीपर है 65 रन बनाया, केने विलियमसन जो कैप्टन है उन्होंने 100 रन बनाए और रोस टेलर ने 46 रन बनाए, नेल ब्रूम ने 14 रन बनाए, जेम्स नीमशम ने 6 रन बनाए और कोरे एंडरसन ने 8 रन बनाए, मिथेल सेंटर ने 8 रन बनाए और एडम मिल ने 11 रन बनाए। तो दोस्तों इस प्रकार ये मैच रहा और टोटल स्कोर रहा न्यूजीलैंड का 291 45 ओवर के अंदर। अब ऑस्ट्रेलिया की हम बॉलिंग की बात कर लेते हैं। कल जोश हाजलवुड ने 6 विकेट लिए और जो पेट कुमिंस ने 1 विकेट मिला और जॉन हेस्टिंग को 2 विकेट मिले। तो इस प्रकार ये विकेटों का सिलसिला रहा। अब मैं ऑस्ट्रेलिया की इनिंग्स की बात कर लेता हूँ कि जो डेविड वार्नर है उन्होंने 18 रन बनाए और एरोन फिंच ने 8 रन बनाए, स्टीव स्मिथ ने 8 रन बनाए और मोसिक हेनरी ने 18 रन बनाए और टोटल स्कोर रहा ऑस्ट्रेलिया का 53 पे 3 9 ओवर के अंदर। और न्यूजीलैंड की बॉलिंग की बात करें तो एडम मिले ने 2 विकेट लिए और ट्रेंट बोल्ट ने 1 विकेट लिया दोस्तों। और तो ये था कल के मैच का स्कोर कार्ड। अब आपको मैं ये बता दूं कि जो ऑस्ट्रेलिया टीम प्लेयर के जो प्लेयर टीम 11 के प्लेयर थे उसमें कैप्टन थे स्टीवन स्मिथ कैप्टन थे और मैथ्यू वाइड विकेट कीपर थे, और न्यूजीलैंड जो टीम 11 के प्लेयर के अंदर केन विलियमसन कैप्टन थे और लूके रोंची विकेट कीपर थे। दोस्तों इस प्रकार कल का मैच बरसात के कारण बाधित हुआ और दोनों ही टीमों को एक एक पॉइंट दे दिया गया। तो दोस्तों हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। नमस्कार।